हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं। मेरे न्यू वीडियो पे आप लोगों का स्वागत है। तो आज का जो वीडियो है वो भी आप लोग ने मुझे बहुत सारा कमेंट किया है। बहुत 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 तो अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट करते हो और आप लोग रिक्वेस्टेड वीडियो बनाने के लिए बोलते हो। तो मैं एक एक करके कोशिश करूँगी सबका जो रिक्वेस्टेड वीडियो है वो उसके ऊपर वीडियो बनाने की। तो 2 दिन पहले मैंने स्ट्रीजिंग चैलेंज के ऊपर एक वीडियो डाला था। उस पे भी आप लोगों का प्यार मतलब आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है। पर मेरा वीडियो जो मैंने पोस्ट किया उसमें थोड़ा-सा कुछ एडिटिंग में प्रॉब्लम था शायद। तो थोड़ा-सा क्लिप मतलब गायब है। तो इसलिए मैंने सोचा कि फिर से एक स्टिचिंग चैलेंज का वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड करते हैं, क्योंकि स्टिचिंग चैलेंज का वीडियो जो है वो आप लोग देखना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हो। और तो इसलिए मैंने फिर से एक स्टिचिंग चैलेंज का वीडियो लेके आए हैं बनाने के लिए। और आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगेगा वीडियो। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास का बेल आइकन भी क्लिक कर लीजिएगा। और फिर से जो सारे फ्रेंड मुझे पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है, मेरे साथ है, उन लोगों को थैंक्स। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज हम पिछले वीडियो पे मैंने बनाया था ईयर स्टिक्स के साथ। तो आज हम बनाएंगे पेपर के साथ, ठीक है? क्योंकि पेपर से ना मुझे बहुत अच्छा मतलब अच्छा होता है पेपर से। तो चलिए इसको फोल्ड करते हैं और देखते हैं कितना कर पाते हैं। एक बहुत आसानी से हो गया। दो। 3। आज बहुत आसानी से हो रहा है। नहीं हुआ। 4। 4 हो गया। 5। यार बहुत आसानी से हो रहा है मुझे। 6। 7। 7। 7। नहीं हुआ। नहीं कर पा रही हूँ फिर। जब होता है ना एकदम से हो जाता है, फिर उसके बाद बहुत तकलीफ होता है, मतलब नहीं हो रहा है मुझसे। और
हम मतलब 7 तक ही कर पाए हैं और नहीं हो रहा है। और सबसे बड़ी बात जो है, मैं जब वीडियो बनाती हूँ ना, और जैसे गर्मी तो बहुत है, वीडियो जब बनाती हूँ मुझे फ़ैन ऑफ करके वीडियो बनाना पड़ता है, क्योंकि नहीं तो फिर फ़ैन का जो आवाज़ है बहुत ज़्यादा मतलब सुनाई देता है कान में। आप लोगों का छींक मतलब मैं जो छींक रही हूँ ना, इसका आवाज़ आप लोगों के कान तक नहीं पहुँचेगा, पर मेरा फ़ैन का जो आवाज़ है वो आप लोगों के कान तक पहुँच जाएगा। तो इसलिए मैंने फ़ैन ऑफ करके वीडियो मतलब हम हमेशा बना। चलिए आज का ये वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, और आप लोगों को किस तरह का वीडियो देखना मतलब अच्छा लगता है, ठीक है, कमेंट करिएगा, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बाय।